तो जिस भूतिया स्टेशन से हमारी ट्रेन गुजर रही थी, जिस स्टेशन पे एक आदमी भी नहीं था, तो हम सब बहुत डरे हुए थे। तो क्या हुआ, हमारी ट्रेन उस भूतिया स्टेशन पे रुकी नहीं और भूतिया स्टेशन से बचकर अपने नेक्स्ट स्टॉप पे हमारी ट्रेन चली गई। हमारी ट्रेन प्रयागराज जंक्शन बहुत ही टाइम से पहुंची है। हमारी ट्रेन का मॉर्निंग में नेक्स्ट स्टॉप कानपुर सेंट्रल था और देखते हैं यहाँ पर चाय मिल रहा है नहीं। तो हम लोग कानपुर सेंट्रल में पहुंच गए और कानपुर सेंट्रल से मैंने यहाँ पर चाय लिया है। कानपुर की मॉर्निंग की चाय बहुत अच्छी थी, तो कानपुर को बहुत बहुत थैंक यू हमें मॉर्निंग का चाय देने के लिए। तो अब हमारी ट्रेन दिल्ली की तरफ जा रही है एंड अपने टॉप स्पीड से हमारी ट्रेन जा रही है। एंड इस ट्रेन में फीडबैक के लिए आए तो मैंने इनको बहुत अच्छा फीडबैक दिया, क्योंकि इस ट्रेन में बहुत अच्छे अच्छे सर्विसेज दिए जा रहे थे। पर ये ट्रेन टाइम से दिल्ली पहुँचती है नहीं पहुँचती, ये जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।